हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल विनय फार्मेसी में। और आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ कफ सिरप के बारे में। अब हम बात करते हैं कि सूखी खांसी में कौन सा कफ सिरप सबसे अच्छा होता है। मेरे हिसाब से सबसे अच्छा जो कफ सिरप होता है उसके अंदर जो दवा होनी चाहिए डेक्स्ट्रामेथोर्पन एंड क्लोरोफेनामाइन, ये दवाई जिस सिरप में होती है वो सिरप सूखी खांसी के लिए लाभदायक होते हैं। दूसरी नंबर, अब हम बात करते हैं गीली खांसी। जिन लोगों को कफ की दिक्कत रहती है, कफ बाहर नहीं निकलता, उनके लिए कौन सा सिरप अच्छा होता है। उन्हें लगता है कि कफ अंदर तो है लेकिन बाहर नहीं निकल रहा है, तो इसके लिए फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि लीवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गुआफेंसिन, जैसे कि एक ब्रांड नेम आता है एस्ताकाइन डेलेस, जो कि बहुत ही अच्छा सिरप होता है। ये आपके जमे हुए कफ को बाहर निकाल देता है और आपको खांसी से आराम मिलता है। अब हम बात करते हैं बेनाड्रिल सिरप के बारे में। जिन लोगों को गले में खराश रहती है, सर्दी के लक्षण रहते हैं और खांसी और आँख में पानी आता है, इन सब बीमारी के लिए या सर्दी जुकाम के लक्षण के लिए बेनाड्रिल सिरप सबसे ज़्यादा लाभदायक है। वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे।